हेलो एवरीवन, ये है हमारी ऑल न्यू बोलेरो नियो N10R मॉडल जो हम लोगों ने रिसेंटली परचेज किया है। अभी मैं आप लोगों को सुनाने वाला हूँ इसका डीजल इंजन का साउंड कैसा है। ये मॉर्निंग फर्स्ट स्टार्ट है हमारा कोल्ड स्टार्ट, आप इसको कह भी सकते हैं। विंडोज को पहले डाउन कर लेते हैं, अच्छे से साउंड आप लोगों को सुनाई देगा। ठीक है, अभी स्टार्ट करेंगे।